इंसान क्या है मोहतरम? इंसान नाशुक्रा है। आंखें होने के बावजूद नहीं देखता, सुनता है पर कान नहीं धरता। हमारी एक सांस बंद हो जाए तो किस्सा तमाम समझो। इसके बावजूद भी हकीकत को नहीं मानता, अल्लाह को याद नहीं करता, खुद को ताकतवर समझता है। अल्लाह हमें अपना शुक्र अदा करने वाला बनाए। आमीन।